हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल आर एम फूडी। तो आज मैं लेकर आई हूँ यमी फूड एकदम। तो ये है राजमा चावल जो कि सभी के ऑल टाइम फेवरेट रहते हैं। तो मुझे भी बहुत अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पर है मेरे पास बहुत ही यमी और स्पाइसी राजमा, साथ में चावल, और मैंने यहाँ पर ये खीरा रखा है सलाद में, और ये टेस्ट के लिए। और साथ में मेरे पास पापड़, और यहाँ पर है मेरे पास चपाती जो कि आज मैं ये खाने वाली हूँ। तो शायद मैंने चपाती फर्स्ट टाइम रखी होगी, और वैसे मैं पराठे वगैरह तो रखती हूँ। तो आज मैं ये खाने वाली हूँ। तो देखती हूँ मैं अपना फूड कंप्लीट कर पाऊंगी या नहीं। तो अभी मैं वीडियो स्टार्ट कर रही हूँ, और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और बेल आइकन जो होती है ना, उसे जरूर प्रेस करना ताकि नोटिफिकेशन आपकी स्क्रीन पर आ जाए। तो प्लीज फ्रेंड्स को भी शेयर कर देना, आपका सपोर्ट रहेगा। चलो आगे बढ़ते हैं और करते हैं अपना चैलेंज कंप्लीट। चैलेंज ही है एक तरह से मेरे लिए। तो देखती हूँ मैं कितना फूड खत्म कर पाती हूँ। तो स्टार्ट करती हूँ। तो सबसे पहले मैं लेती हूँ रोटी, एक चपाती। तो सबसे पहले मैं ले रही हूँ चपाती यहाँ पर। बहुत अच्छा है, बहुत टेस्टी है। और बस हल्का सा मुझे नमक कम लग रहा है, वो मैं थोड़ा ज्यादा खाती हूँ। बट कोई बात नहीं, अभी ले लेती हूँ मैं नमक।